तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे कौन सी मेडिसिन होम्योपैथी में हैं जो कि बहुत ही इफेक्टिव होती हैं खांसी को ट्रीट करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं, अगर आपको सर्दियां आ रही हैं, ठंड लगने से खांसी हो रही है। देखिए, अगर आपको सर्दी से खांसी हो रही है और गला भी साथ में बैठ रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है एकोनाइट। सबसे पहले एकोनाइट 200 की आप एक डोज ले लीजिए या एक घंटे में 3 डोजेस ले लीजिए अगर आपका ठंड का एक्सपोजर हुआ है। और अगर आपका गला बैठ रहा है और उसके बाद खांसी डेवलप हो रही है तो हिपरसल या स्पॉन्जिया ले सकते हैं। क्रूपी कॉफ यानी कि ठंड लगने से अगर आपका गला बैठ रहा है और उसी समय खांसी शुरू हो रही है तो 3 मेडिसिन जो कि हमारे होम्योपैथिक दिग्गजों ने भी बहुत 100 साल पहले भी इसके बारे में जिक्र किया हुआ है टेक्स्ट बुक्स में, एकोनाइट, हीपर और स्पॉन्जिया। 3 मेडिसिन कोल्ड के एक्सपोजर से अगर आपको हो रहा है। अगर खांसी सूखी है और तंग कर रही है, दिन में तंग कर रही है, तो उसके लिए सबसे बेटर मेडिसिन होती है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया दिन में 3 या 4 दफा लीजिए 30 में, आपको बहुत राहत देगी अगर आपको सूखी खांसी है। एक चीज जो कि मैंने बहुत कॉमन देखी है वो है खांसी रात को और स्पेशली बच्चों में, तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा रोटोंडिफोलिया बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसको आप दिन में 2 या 3 बारी ले सकते हैं, 4 बारी भी ले सकते हैं 30 पोटेंसी में। और अगर रात को बच्चे को ज्यादा होती है तो उसको सोने से पहले एक डोज दे सकते हैं ड्रोसेरा की। अगर खड़कने वाली खांसी है, जिसे हम रैटलिंग कॉफ बोलते हैं, उसमें एंटिमटाट बहुत अच्छा हेल्प करती है। अगर खांसी के साथ उल्टी आती है तो इपिकैग भी बहुत अच्छा काम करती है, बट एंटिमटाट अकेली ही काफी होती है। रैटलिंग कॉफ यानी कि खड़कती हुई खांसी जिनमें बलगम खड़कती है और उसके साथ उल्टी आती है। अब हम एक डिफरेंट सेट ऑफ खांसी पे आएंगे जो कि बच्चों में बहुत कॉमनली देखी जाती है, जिसे कि हम स्पैज्मोडिक कफ कहते हैं। स्पैज्मोडिक कफ का मतलब होता है कि बच्चा खांस खांस के उस स्टेज पे आ जाता है जहां पे उसको उल्टी आती है, आंखों में से पानी आ जाएगा, उल्टी आएगी, सांस लेना मुश्किल हो जाएगा, उसको स्पैज्मोडिक कफ बोलते हैं। स्पैज्मोडिक कफ के लिए 2-3 मेडिसिन हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले है पर्ट्यूसिन, सेकंड है सिना और थर्ड है सेम्ब्यूकस। सेम्ब्यूकस एस्थमा में भी बहुत हेल्पफुल होती है। अगर बच्चे को साथ में दमे का अटैक है और साथ में खांसी आ रही है, बहुत सारे केसेस जहां पे रात को खांसी आती है और इस तरह का सफोकेटिव अटैक आता है कॉफ का, वहां पर मैंने सेम्ब्यूकस के बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखे हैं। मैं बहुत फ्रीक्वेंटली यूज करता हूं बच्चों को ट्रीट करने के लिए। सिना में भी सेम होता है, स्पैज्मोडिक कॉफ होती है, बच्चा खांस खांस के उसका बुरा हाल हो जाता है और आखिर में उल्टी कर देता है। ये 3 मेडिसिन सेम्ब्यूकस, सिना और ड्रोसेरा भी बहुत अच्छी मेडिसिन है सेम खांसी जिसके साथ उल्टी आती है। एक और मेडिसिन का मैं जिक्र करना चाहूंगा, वो है कॉकस कैक्टाई। कॉकस कैक्टाई में मैंने देखा है सुबह उठते सार बच्चे को खांसी के साथ उल्टी आती है और टिपिकल स्पैज्मोटिक कॉफ होती है, तो वहां पर आप ये भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं इस सारे को दोबारा से इसकी समरी आपको बताऊंगा कि अगर आपको ठंड लगने से हो रहा है तो एकोनाइट, हीपर या स्पॉन्जिया, और अगर आपको सूखी खांसी है तो आप लीजिए ब्रायोनिया। अगर आपको बलगम खड़कने वाली खांसी है तो एंटिमटाट। अगर आपके बच्चे को रात को खांसी आ रही है सोते सोते तो ड्रोसेरा बहुत अच्छा हेल्प करती है। और अगर स्पैज्मोडिक खांसी है तो सिना लीजिए, सेम्ब्यूकस लीजिए और पर्ट्यूसिन थोड़ी सी क्रॉनिक होती है, इसलिए मैं उसका जिक्र बार बार नहीं कर रहा हूँ। पर्ट्यूसिन जनरली वहां दी जाती है कि अगर आपके बच्चे की टेंडेंसी है उसको बार बार इस तरह के अटैक्स आने की। पर अगर आपके बच्चे को स्पैज्मोटिक खांसी आ रही है और रात को छिड़ रही है तो सिना, सेम्ब्यूकस और ड्रोसेरा बहुत अच्छा काम करती हैं। अगर सुबह उठ के उसको उठते सार खांसी आती है और उल्टी आती है तो वहां पर आप उसको कॉकस कैक्टाई दे सकते हैं। कॉकस कैक्टाई बहुत हेल्पफुल होती है। तो दोस्तों ये थी आज की चर्चा खांसी के ऊपर, कॉफ के ऊपर। और अगर आपको कोई सवाल या जवाब हो आप नीचे कमेंट्स दीजिए, हमें लिखिए vikas@doctorhomeo.com पे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और तब तक के लिए, अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार।